नमस्कार ओडिशा मु मनोज योग शिक्षक रोग पाई योग कार्यक्रम को स्वागत करुछि। आज आम थंडा बा कफ पाई योगाभ्यास करवा। सो मो सहित अच्छा रोजालिन। प्रथम आम करवा सिंह आसन। सिंह गर्जन आसन नुहे सिंह आसन। दुई गोड़ को सामने विस्तार लाभ करदे स्ट्रेच करवा। किसी समय गोड़ को सेक करवा। प्रथमे वज्रासन रे बसी जिबा। डाहाण गोड़ को बेंड करवा। बाम गोड़ को बेंड करवा। नितंब दुई हिल मध्य रे रहिबो। एबे दुई आंठू मध्य रे किछि व्यवधान रखिबा। बाम हाथ बाम आंठू तले एवं डाहाण हाथ डाहाण आंठू तले। ऊपर को देखिबा। एबे आखि बंद करिबा। आपनकर थंडा बा कफ जनित समस्यार समाधान होई थाए। एबे आमे करिबा अर्ध चंद्रासन। अर्ध चंद्रासन पई आमे आंठू उपरे छिड़ा होई जिबा। बाम गोड़ को आगु को नबा। श्रोणी अंचल को टिके तल को नबा। दुई हाथ को ऊपर को उठाइबा। नमस्कार मुद्रा रे रखिबा। शरीर को आपण जतिके पारिबे पछु को बंकेइबे। ऊपर को देखिबे। जतिके समय आपण रही पारिबे। पुणी बाम गोड़ को पछु को आनिबे। डाहाण गोड़ को दुई हाथ मझिरे रखिले। श्रोणी अंचल बा हिप को जते डाउन करिवे। दुई हाथ ऊपर को उठाइबे। नमस्कार मुद्रा रे रहिबे। ऊपर को अनाइबे। जते संभव आपण पछु को बांकी पारिबे। एटी थिला अर्ध चंद्र आसन। प्रत्येक दिन ए अभ्यास द्वारा आपणकर मेरुदंड नमनीय होई थाए एवं कांधर मांसपेशी टाणी हुए एवं बेकर मांसपेशी मध्य ए आसन द्वारा पछु को टाणी हुए। जा फल कौन हुए आपणकर श्वास जनित जदि श्वास बा थंडा बा कफ यही सब असुविधा थाए ताले धीरे धीरे दूर होई थाए। सुखासन रे बसिबा। आखि बंद करिबा। श्वास प्रश्वास साधारण रखिबा। एबे आमे तृतीय आसन करिबा सूर्य नमस्कार। तो सेति पे आमे छिड़ा होई जिबा। एबे आमे सूर्य नमस्कार करिबा थंडा बा कफ पाई। एबे मैट रो सामना को आसी जिबा। दुई गोड़ एकाठी रखिबा। दुई हाथ नमस्कार मुद्रा रे हृदय निकट रे रखिबा। आखि बंद करिबा। साधारण श्वास प्रश्वास प्राणायाम। एबे आखि खोलिबा। दुई गोड़ मध्य रे टिके व्यवधान रखि परिबा। श्वास नहीं धीरे धीरे हाथ ऊपर को उठेबा। पेट आगु को। श्वास छाड़ी धीरे धीरे आगु को झुंकीबा। पाद हस्त आसन मुंड आंठुरे लगाइबा। डाहाण गोड़ श्वास नहीं डाहाण गोड़ पछु को नबा। मैक्सिमम बैक करिबा। डाहाण आंठू चटण रे लागिबो। ऊपर को देखिबा। अश्व संचालन आसन। बे बाम गोड़ पछु को नबा। संतुलन आसन बा प्लांक। सामना को देखिबा। अष्टांग नमस्कार। आंठू चिबुक छाती चट्टाण रे लागी रहिबो। धीरे धीरे ऊपर को उठिबा।
भुजंग आसन। श्वास छाड़ी धीरे धीरे पछकू जीवा। पुणी डाहाण गोड़ दुई मझिरे रखिबा अश्व संचालन आसन। बाम गोड़ आगु को आनिबा दुई गोड़ एकाठी। श्वास नहीं धीरे धीरे हस्त उत्थान आसन। श्वास छाड़ी दुई हाथ नमस्कार मुद्रा रे रहिबा। एठी थिला सूर्य नमस्कार रो हाफ चक्र। एबे बाम पार्श्व रे करिबा हस्त उत्थान आसन। श्वास छाड़ी पाद हस्त आसन। बाम गोड़ पछकू उपरकू देखिबा। डाहाण गोड़ पछकू संतुलन आसन प्लैंक। आंठू छाती और चिबुक लगी रहिबो चट्टान रे। श्वास को धरी रखिबा। श्वास नहीं धीरे धीरे ऊपर को उठिबा भुजंग आसन। श्वास छाड़ी पछकू फेरी जिबा। बाम गोड़ आगु को नबा ऊपर को देखिबा। डाहाण आंठू लगी रहिबो। डाहाण गोड़ आगु को नबा दुई गोड़ एकाठी मुंड आंठू रे लागिबो। श्वास नहीं धीरे धीरे दुई हाथ ऊपर को। श्वास छाड़ी दुई हाथ नमस्कार मुद्रा रे रहिबा। एठी थिला सूर्य नमस्कार रो गोटे चक्र। दुई हाथ दुई पार्श्व रे रखिबा। आखि बंद करिबा। प्रत्येक दिन अभ्यास द्वारा आपणकर पाचन तंत्र श्वसन तंत्र रक्त संचालन एवं समस्त अंतःस्राव ग्रंथि मध्य भारसाम्य आसे एवं सबू ऑर्गन गुड़िक अंग गुड़िक सक्षम आहरी अधिक एक्टिव रुहे एवं थंडा बा कफ जनित समस्या आपन को उपशम मिली थाए। सो आज एतिकी आसंता काली आउ किछि आसन एवं प्राणायाम सहित आमे देखा हबो। नमस्कार।